आप सुन रहे हैं SBS हिंदी। अपने रेडियो पर हर शाम सुनिए हमारा कार्यक्रम। आप हमारा कार्यक्रम हमारी वेबसाइट पर और SBS मोबाइल ऐप द्वारा सुन सकते हैं। sbs.com.au/hindi पर जाएं। एक्स ट्रॉपिकल साइक्लोन एल्फ्रेड के प्रभाव के कारण न्यू साउथ वेल्स और क्वींसलैंड के तटीय इलाकों में अभी भी फ्लैश फ्लडिंग की चेतावनियां जारी हैं। दोनों राज्यों में 2,30,000 से अधिक घर और व्यवसाय बिजली के बिना बताए जा रहे हैं। मौसम ब्यूरो की मौसम वैज्ञानिक क्रिस्टी जॉनसन का कहना है कि भारी बारिश दोपहर तक कम होने की उम्मीद है, लेकिन नदियों में बढ़ते जल स्तर के कारण बाढ़ का खतरा सप्ताह के मध्य तक बना रह सकता है। न्यू साउथ वेल्स के प्रीमियर क्रिस मिन्स का कहना है कि इस बार अधिकारियों ने लिज़मोर में संसाधनों को पहले से तैनात करके स्थिति का बेहतर तरीके से सामना किया है। लिज़मोर 3 साल बाद एक और बाढ़ का सामना कर रहा है। रविवार को विल्सन नदी में पानी का स्तर गिरने के बाद बड़ी बाढ़ की चेतावनियों को कम कर दिया गया है और लिज़मोर के लिए निकासी चेतावनी यानी इवैक्यूएशन वार्निंग हटा ली गई है, जिससे निवासियों को सावधानी बरतते हुए घर लौटने की अनुमति मिल गई है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया ग्रीन्स पार्टी के नेता ब्रैड पेटिट का कहना है कि उनकी पार्टी राज्य की ऊपरी सदन में सत्ता संतुलन बनाए रखने की मजबूत स्थिति में है। लेबर पार्टी तीसरी बार सरकार में पुनः निर्वाचित हो गई है, हालांकि उन्हें लगभग 18% की वोट स्विंग का सामना करना पड़ा। ये इसलिए हुआ क्योंकि कई मतदाताओं ने छोटी पार्टियों और स्वतंत्र उम्मीदवारों को वोट दिया। ब्रैड पेटिट का कहना है कि उनकी पार्टी को राज्य चुनाव में अब तक का सबसे ज्यादा वोट मिला है। पूर्व केंद्रीय बैंकर मार्क कार्नी कनाडा के अगले प्रधानमंत्री बनेंगे। उन्हें लिबरल पार्टी ने वर्तमान प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो का उत्तराधिकारी चुना है। ट्रूडो ने जनवरी में अपने इस्तीफे की घोषणा की थी और वो तब तक प्रधानमंत्री बने रहेंगे जब तक कि मार्क कार्नी आने वाले दिनों में शपथ नहीं ले लेते। यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना है कि यूक्रेन इस सप्ताह सऊदी अरेबिया में अमेरिका के प्रतिनिधियों के साथ रशिया के साथ युद्ध समाप्त करने के लिए पूरी तरह तैयार है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 28 फरवरी को ज़ेलेंस्की के साथ हुई बातचीत के बाद यूक्रेन को अमेरिकी सैन्य सहायता और खुफिया जानकारी साझा करने पर रोक लगा दी थी। एक बयान में ज़ेलेंस्की ने कहा है कि वे शांति के लिए व्यावहारिक प्रस्तावों पर तेज और प्रभावी प्रगति देखना चाहते हैं। तो ये थी खबरें इति दीवान के साथ। SBS रेडियो से डाउनलोड करने के लिए आपका धन्यवाद। हमारा पूरा कार्यक्रम आप कैसे सुने, इसके लिए sbs.com.au/hindi पर जाएं।